तो आखिर अमेज़न के जंगलों में ऐसा क्या है जो लोग वहां जाके फंस जाते हैं? चलो जानते हैं। लगभग 120 ऐसी दवाइयां हैं जो कि दुनिया भर में बिकती हैं। सीधे तौर पर अमेज़न के घास फूसों से निकाली जाती हैं। इनमें से बहुत सी दवाई कैंसर से लड़ने में भी यूज होती है। अमेज़न के पौधों में पाए जाने वाले कंपाउंड्स मलेरिया, दिल की बीमारी, ब्रोंकाइटिस, हाइपरटेंशन, डायबिटीज, मसल टेंशन, आर्थराइटिस, ग्लाइकोमा, डिसेंट्री और ट्यूबरकुलोसिस जैसे बीमारियों के इलाज करने में यूज होता है। दुनिया के ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में कम से कम 1% पौधे ऐसे हैं जिनकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज पर रिसर्च हुआ है। अमेज़न जैसे जंगलों में न जाने कितनी ही जीवन बचाने वाली दवाइयां छुपी हुई है, इसलिए हम सभी को मिलकर नेचर की रक्षा करनी चाहिए।